बिहार के 4 युवाओं ने मिलकर स्मार्ट हेलमेट बनाया है। इसकी खासियत यह है कि जब तक राइडर इसे नहीं पहनेगा तब तक बाइक स्टार्ट ही नहीं होगी। इसकी कीमत 1400 रुपए से 1800 रुपए तक है। अभी मैं ये हेलमेट नहीं पहना हूँ, ठीक है। अभी देखो, मैं अभी बाइक आपके सामने स्टार्ट कर रहा हूँ। या तो आप सेल्फ लो, नहीं स्टार्ट होगी, या तो आप किक लो, आप कुछ भी करो, ये बाइक स्टार्ट नहीं होगी। मतलब कि एक ऑटोमेटिक मोड में है अभी, क्योंकि इसमें आपकी बाइक एकदम सिक्योर है, कोई चोरी भी नहीं कर पाएगा। कुछ भी कर ले वो चोरी आपकी बाइक को नहीं कर पाएगा। अभी मैं ये हेलमेट को पहन रहा हूँ, अब ये बाइक स्टार्ट होने के लिए रेडी है। अभी देखो, मैं आपके सामने ये बाइक को स्टार्ट कर रहा हूँ, आप देख सकते हो ये बाइक इजीली स्टार्ट हो गई। और जैसे ही मैं हेलमेट को निकालूंगा ऑटोमेटिक बंद भी हो जाएगी। 2 साल की कड़ी मेहनत के बाद यह हेलमेट बनकर तैयार हुआ है। सर थे वहाँ पे गुजरात में, तो उनके एक फ्रेंड का भी एक्सीडेंट हो गया था, तो आइडिया उन्हीं का था। बस उसके बाद फिर धीरे धीरे हमारी टीम बनी, हम 4 एक जगह हुए और इस चीज़ का प्रोडक्शन करना स्टार्ट कर दिए। हेलमेट में चार्जिंग पॉइंट भी दिया गया है। एक बार चार्ज होने के बाद यह कम से कम 15 दिनों तक चलता है। इनका कहना है कि यह जो हेलमेट इन लोगों ने बनाया है, इसको सेफ्टी को ध्यान में रखते हुए बनाया है। इसके साथ ही जो गाड़ी चोरी हो जाती है उसको भी ध्यान में रखा है इन लोगों ने। इसके साथ ही ये हेलमेट बनाने में इनको 2 साल का वक्त लगा है। संस्कृति सिंह, दैनिक भास्कर, पटना।